हेलो फ्रेंड्स, वेलकम वेलकम टू आवर चैनल एसएससी गुरुमान सर। और जो हर बार एसएससी करती है कुछ ना कुछ नया देती है, और अब की बार भी कुछ ऐसा ही धमाका किया है एसएससी ने। अभी जो 30 अक्टूबर 2017 को एसएससी सीजीएल टीयर 1 का जो रिजल्ट आउट हुआ था उसको रिवाइज किया है, और जो पहले मेरिट थी उसमें काफ़ी डाउन मेरिट गई अभी। तो इसमें हम आपको अब बताएंगे कि मेरिट कितनी डाउन गई है, कितने कैंडिडेट बढ़े हैं, और किन किन का अभी उम्मीद दोबारा जग गई है कि जो एसएससी सीजीएल में अभी 2017 के लिए मेंस एग्ज़ाम दे पाएंगे। और ये आप अपना रिजल्ट ssc.nic.in पर भी देख सकते हैं, और हम आपको कट ऑफ भी दिखा रहे हैं। जो पहले हमारे पास कट ऑफ थी, जो जनरल स्टडीज फाइनेंस एंड अकाउंट्स की जो कट ऑफ थी जनरल के लिए 152.50 थी, 152.50 थी, जो अभी 148 हो गई है। यानी कि 4.5 नंबर कम हो गई है। और जो ओबीसी की कट ऑफ थी पहले पहले 140 थी, और जो अब 135.50 135.50 हो गई है। और इसके अलावा एससी की 129 थी पहले, अब 125.50, यानी कि 3.5 नंबर डाउन गई है। और एसटी की 123 थी, जो अब 119 हो गई है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो पेपर थर्ड था स्टेटिस्टिक्स का उसमें जनरल के लिए 151 पे मेरिट गई थी, और अभी वो 146.50 पे गई है, जो रिवाइज्ड हुई है उसमें। और ओबीसी के लिए 140 थी पहले, अभी 130.50 हुई है। और एससी के लिए 127.50 थी, अब 123.50 हो गई है, यानी कि 4 नंबर कम हो गए एससी के लिए। एसटी के लिए पहले 117 पे थी, 117, अब 114 पे 114.50, यानी कि 2.5 नंबर कम हुए हैं। और इसी तरीके से जो जो जनरल कैंडिडेट थे, जो हर पोस्ट के लिए एलिजिबल थे टीयर 1 के बाद टीयर सेकंड में बैठने के लिए, जो पहले मेरिट में जनरल 131 पे गई थी, अब 126.50 पे गई है, यानी कि 4.5 नंबर कम हो गए हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा कैंडिडेट अब बढ़ जाएंगे। और उसके अलावा ओबीसी की पहले मेरिट थी 115 पे, अब गई है 110 पे, यानी 5 नंबर कम हो गए हैं। 5 नंबर में बहुत कैंडिडेट और अब क्वालिफाई कर जाएंगे, जो अपनी तैयारी अभी कर सकते हैं, अभी उनके पास टाइम है। और जो एससी की थी 103 थी पहले, अब गई है 98, 5 नंबर एससी की कट ऑफ में भी कम हो गए हैं। एसटी की 93 थी, और अब एसटी की हो गई 88.50। और इस तरीके से जो पहले टोटल कैंडिडेट 1,50,404 थे, अभी वही टोटल कैंडिडेट 1,89,838 है। फ्रेंड्स, ये अभी जो रिवाइज्ड कट ऑफ है वो आपके सामने है, ये आप देख सकते हो कितने पे क्या है, सारा आपके सामने है, ये देख सकते हो। और ये जो अभी रिवाइज्ड हुई है, इसकी मेन वजह ये है कि कुछ एसएससी की में टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी, टेक्निकल ग्लिच की वजह से ये रिवाइज हुई है। कुछ रिप्रेजेंटेशन जो एसएससी पहले नहीं ऐड कर पाई थी, उनको अभी ऐड किया है। रिप्रेजेंटेशन जो भेजी थी कैंडिडेट्स ने, तो रिवाइज उनकी आंसर की रिवाइज नहीं हो पाई थी, तो उनको दोबारा रिवाइज करके अब दोबारा रिजल्ट डाला है। तो पहले रिजल्ट जो आउट हुआ था वो 30 अक्टूबर को हुआ था, अभी 11 जनवरी को हुआ है। तो फ्रेंड्स, एसएससी के बारे में, सीजीएल 2017-2018 के बारे में हर खबर हम आपको सबसे पहले उपलब्ध कराएंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके शेयर कीजिए, ताकि सभी लोगों को फ़ायदा हो सके, आपके फ्रेंड्स को फ़ायदा हो सके, और जो भी कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट हुए उनको फ़ायदा हो सके। थैंक्स एंड बाय।